तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं मैगी विद माइक्रोनी। तो उसके लिए हमने माइक्रोनी लिए हैं, मैगी ले ली, ये हमारी पत्ता गोभी जो हमने पहले से ही काट ली थी, और प्याज, शिमला मिर्च और बीन्स। तो स्टार्ट करते हैं। हम पानी डाल दिया और उसको गैस पे चढ़ा दिया है पानी गर्म करने के लिए। उसके बाद हम उसको माइक्रोनी डाल के उबाल लेंगे, फिर मैगी को उबालेंगे।